जब तक हम जिंदा रहेंगे हमारा इंसाफ कायम रहेगा। हमारी तलवारों की गरज जुल्म के अंधेरों को मिटा देगी। हमारे तीरों की सरसराहट जालिम के सीनों को आर पार कर देगी। हमारा ईमान जमीन को लर्जा देगा। हमारा मकसद न तो दौलत है और न ही मनसब। इलाही निजाम आलम बिल्लाही निजाम आलम।